हेलो गाइस, तो हम लोगों ने अभी रिसेंटली जेट लैब स्टोर पर ये बेहतरीन हेलीकॉप्टर पीसी बिल्ड करा है। तो आप ये देख सकते हो, यहाँ पर इंटेल कोर i7 1200K प्रोसेसर है, 3060 Ti गीगाबाइट का ईगल ग्राफिक कार्ड है, डीप कूल गैमेक्स का 360 mm का लिक्विड कूलर है। बाकी ये देख लो भाई, कैबिनेट है। अब मान जाऊँगा अगर आप में से किसी ने बता दिया कि ये कैबिनेट है कौन सी। वैल्यू बता देता हूँ कि ये 18 से 20 हज़ार रुपये तक की कैबिनेट है और बढ़िया बेहतरीन लग रही है। इंस्टाग्राम पे मेरे मिल जाएगी, जाके चेकआउट कर लेना।